अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दो मादियों को मैंने बिठाया हुआ था यहाँ पर सामने जो है वो एक दूसरे के करीब करीब दो मादियाँ बैठी थी। एक मादी के पहले चिक्स आ गए थे, इस मादी के चिक्स अब आए हैं माशाल्लाह। ये जो है वो कुछ इसमें जो है दो दिन की उम्र है, 2 दिन के बच्चे हैं। कुछ बच्चे जो हैं वो आज अंडे से निकले हैं, वो 1 दिन के हैं। माशाल्लाह बच्चे बड़े खुश हैं। मैंने उनको जो है वो चीनी वाला मीठा पानी पिलाया और अब जो है वो मैंने इनको फीड डाली है। थोड़ा खाएंगे, थोड़ा चलेंगे फिरेंगे तो इनमें थोड़ी ताकत आएगी। जब ये 3 दिन के हो जाएंगे, 4 दिन के हो जाएंगे, फिर इनको मैं माँ से अलग कर दूँगा। माँ बाहर पिंजरे की घूमेगी, ये पिंजरे के अंदर रहेंगे। इससे ये होता है कि बच्चे जो है माँ के पाँव के नीचे नहीं आते और मिट्टी में जो है बच्चे बीमार हो जाते हैं, छोटे बच्चे, तो इनको नहीं छोड़ सकता मैं। इसे 2-3 दिन ये यहीं फर्श पर घूमेंगे साफ़ सुथरी जगह पर, और फिर जो है वो इनको मैं जो है वो अलग कर दूँगा माँ के साथ। माँ अलग घूमेगी बाहर, खुली घूमेगी, और चिक जो है वो रहेंगे पिंजरे में। सबसे पहले जो चिक आया था वो ये वाला चिक सबसे पहले आया था, ये सबसे पहले है चुका। अच्छा, कुछ इसमें बड़े दिख रहे हैं आपको, कुछ छोटे दिख रहे हैं। तो 3 चिक्स जो है वो इस फीमेल के अंडर से निकले हैं, और 4 चिक्स ये चिक हो गई ये वाला। ये जो है वो इसका फीमेल, इसका बाप भी अलग है, इसकी माँ भी अलग है, और डबल बॉडी में है। ये 4 भाई हैं, 2 भाई हैं, 2 भाई हैं, 2 और 2 वो नीचे छुपे हुए हैं, और 3 एक पार्टी। ये 3 चिक्स जो हैं दोस्तों, ये 3 चिक्स जो है इस फीमेल के हैं। बाकी 4 चिक्स जो हैं वो अलग फीमेल के हैं। एक चिक जो है वो बिल्कुल वो सबसे अलग है। तो माशाल्लाह से अल्लाह इनकी ज़िंदगी में बरकत दे, सेहत में बरकत दे, सलामत रहे। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफिज़। अच्छा, इसमें मैंने रखे थे, ये दिखा दूँगा आपको। इसमें मैंने रखा था इनको, चिक्स को, अंडे मैंने इसमें रखे थे। अब जो है इसका काम ख़त्म।